समस्तंकु स्वागत। आज आमे एक सिलिंड्रिक धातु खंड को एक वृत्ताकार आकार रूपांतर करबा पई किपरि एक हाइड्रोलिक फोर्जिंग मेसिन चलाइबा शिखिबा। प्रथमे आसंतु आमे हाइड्रोलिक फोर्जिंग मेसिनर मुख्य उपादानगुड़िक सहित परिचित हेबा। कंट्रोल पैनल रे पावर स्विच, प्रेशर कंट्रोल एवं जरूरीकालीन स्टॉप बटन अंतर्भुक्त। गरम चूल्हा तैयारी करिबा पूर्वरु धातु को गरम करिबा पई व्यवहृत हेउथिला। निजकु गरम एवं आवर्जनारु रक्षा करिबा पई सर्वदा सुरक्षा चश्मा, उत्ताप प्रतिरोधी ग्लोभस एवं एक आप्रोन पिंधंतु। सिलिंड्रिक धातु खंड को चुली रे रखंतु एवं एहाकु उपयुक्त फोर्जिंग तापमात्रा रे गरम करंतु। एहा धातु को नमनीय एवं आकृतिर सहज करिथाय। टंग व्यवहार करी गरम धातु को चुलीरु बाहर करंतु एवं एहाकु तळे रखंतु। जाल प्रक्रिया आरंभ करिबाकु चक्र आरंभ बटन दबांतु। धातु को एक वृत्त रे परिणत करिबा पई चाप प्रयोग करी हाइड्रोलिक प्रेस अवतरण करिवो। धातु मरिबा आकृतिर नहेबा पर्यंत प्रेस क्रमागत चाप प्रयोग करिवो। एहा किछि मुहूर्त नहीं पारे। चक्र संपूर्ण हेबा परे प्रेस संचालित भावरे प्रत्याहार करिवो। मेसिन टर्न ऑफ कर एवं टंग व्यवहार करी जाल सर्कुलर खंड को जत्नर सहित बाहर कर।